कारेंग रिजॉर्ट 12 तारीख का, 12 जुलाई। तो फर्स्ट प्राइज़ है आपका टोकन नंबर 5, तो आपका उनका है 2 kg 471। तो फर्स्ट प्राइज़ है आपको उनको मिलेगा 1,20,000, और जो सेकंड प्राइज़ है आपका 50,000 मिलेगा। टोकन नंबर 74, उनका विंग हुआ था 2 kg 417 ग्राम, और उनको 9:10 में मिला था। और जो ये थर्ड प्राइज़ है 30,000 मिलेगा उनको। सीरियल नंबर आपका 108, और उनको हुआ था 1 kg 853 ग्राम। और जो लास्ट कंसलेशन प्राइज़ है आपका दोस्तों, आपका 23 नंबर सीरियल नंबर, और उनका टोकन नंबर है 57, और उनको हुआ था वेट 945 ग्राम। तो इतना ही है टोटल 23 प्राइस। तो अभी किसको मिला है फर्स्ट प्राइज़ वो मैं आपको दिखाऊंगा कौन बनता है, तो वीडियो में बने रहें।